हेलो दोस्तों, मेरा नाम है फाई सिद्दीकी। आप सभी का स्वागत है मेरी चैनल वेल्डिंग ऑल टिप्स पर। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग के बारे में। और इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग को ESW वेल्डिंग के नाम से भी जाना जाता है। इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग के जो मशीन के पार्ट्स होते हैं वो कौन कौन से पार्ट्स होते हैं उसके बारे में मैं अभी आपको बताने वाला हूं। तो इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग करने के लिए जो वेल्डिंग मशीन जो यूज होते हैं, इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग करने के लिए AC पावर सोर्स का यूज किया जाता है। और इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग करने के लिए वायर फीड, इसे वायर फीड कहा जाता है। वायर फीड वायर रील से वायर या इलेक्ट्रोड को गाइड ट्यूब, यहां पर गाइड ट्यूब है, गाइड ट्यूब के द्वारा पिघले हुए फ्लक्स में सप्लाई करता है। और इलेक्ट्रोड गाइड ट्यूब, यहां पर इलेक्ट्रोड गाइड ट्यूब है, ये वायर है और यहां वायर रील है। और जो इलेक्ट्रोड गाइड ट्यूब होती है, इलेक्ट्रोड गाइड ट्यूब को इंसुलेटेड किया जाता है जिससे बिजली शॉर्ट सर्किट नहीं होती है। और इस इलेक्ट्रोड गाइड ट्यूब को बेरिलियम कॉपर एलॉय के मिश्रण से बनाया जाता है, क्योंकि इसमें उच्च ताप संग्रह करने की क्षमता होती है। कंट्रोल पैनल, इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग करने के लिए जो कंट्रोल जो पैनल होती है उसमें वर्टिकल ड्राइव, यानी कि इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग मशीन को वर्टिकल पोजीशन में ले जाने के लिए, और दूसरी होती है हॉरिजॉन्टल ड्राइव, यानी कि मशीन को हॉरिजॉन्टल में पुश करने के लिए। जो कंट्रोल, ये सभी कंट्रोल पैनल में आती है। कंट्रोल पैनल में वेल्डिंग हेड के साथ लगाई जाती है। इस कंट्रोल पैनल में एमीटर, वोल्टमीटर, स्पीड कंट्रोल और अलार्म सिस्टम होती है। इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग करने के लिए कॉपर शू, यानी कि वाटर कूल्ड कॉपर प्लेट शू का यूज किया जाता है। वाटर कूल्ड कॉपर प्लेट पिघली हुई वेल्डिंग लाइन और पिघली हुई स्लैग को ठोस बनाती है। और कॉपर शूज को ठंडा करने के लिए वाटर इन और वाटर आउट का यूज किया जाता है। और इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग करने के लिए फ्लक्स हॉपर का भी यूज किया जाता है, और फ्लक्स हॉपर में फ्लक्स को भरा जाता है। द फंक्शन ऑफ वेल्डिंग फ्लक्स, यानी जो फ्लक्स का जो कार्य होता है, इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग में फ्लक्स का कार्य क्या होता है, तो फ्लक्स पिघली हुई मेटल को ढक के रखती है तथा ऑक्सीडेशन को कम करती है तथा पिघली हुई मेटल में से अशुद्धियों को दूर करती है। इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग, इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग को ESW वेल्डिंग के नाम से जाना जाता है। इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग को सबमर्ज आर्क वेल्डिंग से विकसित किया गया है, जिसमें मोटी प्लेटों को एक ही बीड में या एक ही वेल्डिंग लाइन में पूर्ण किया जाता है। इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग प्रोसेस के द्वारा 25 mm या उससे अधिक मोटी प्लेटों को एक ही वेल्डिंग लाइन से और एज प्रिपरेशन की तैयारी बगैर जोड़ा जाता है, क्योंकि इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग प्रोसेस से सिंगल V, डबल V, सिंगल U, डबल U या ग्रू जॉइंटों को वेल्ड नहीं किया जाता है।
इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग से दोनों प्लेटों को स्क्वायर बट जॉइंट में वेल्ड किया जाता है। प्रिंसिपल यानी कि इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग का सिद्धांत। इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग पूर्ण रूप से ऑटोमेटिक प्रोसेस है। जोड़ने वाली दोनों प्लेटों को वर्टिकल पोजीशन में रखा जाता है और फ्लक्स को वेल्डिंग क्षेत्र में लगातार डाला जाता है, जहां पर वेल्डिंग लाइन के ऊपर गलित स्लैग का एक आवरण बनता है। गलित स्लैग का यह आवरण इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग प्रोसेस के लिए उष्मा का एक बड़ा स्रोत का कार्य करता है। इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग में वेल्डिंग डाउन हैंड या फ्लैट पोजीशन में होता है और वर्कपीस या जॉब है वो वर्टिकल पोजीशन में रहते हैं। इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग में दो प्लेटों को वर्टिकल पोजीशन में रखा जाता है और जो वेल्डिंग होता है उसमें दोनों प्लेटों के गैप के बीच में वेल्डिंग डाउन हैंड पोजीशन में किया जाता है। ऑपरेशन यानी इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग में वेल्डिंग कैसे की जाती है, तो सबसे पहले इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग करने के लिए एक स्टील वूल की सहायता से इलेक्ट्रोड को पीस पर रखकर आर्क शुरू की जाती है और उस आर्क पर फ्लक्स को डाला जाता है। आर्क की उष्मा यानी कि गर्मी के कारण फ्लक्स और इलेक्ट्रोड वायर दोनों पिघल जाते हैं और फ्लक्स पिघलकर स्लैग बन जाती है और इलेक्ट्रोड वायर पिघलकर वेल्डिंग लाइन बनती है और वेल्डिंग लाइन को स्लैग ढक के रखती है और आर्क बंद हो जाती है। अब इलेक्ट्रिक करंट इलेक्ट्रोड से वर्क पीस यानी कि जॉब पर पिघली हुई स्लैग के द्वारा प्रवेश करता है। इसलिए इस प्रोसेस को इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग कहा जाता है। चालक वाहक का स्लैग प्रवाही स्थिति में रहता है और करंट इलेक्ट्रोड वायर के माध्यम से मिलता रहता है। क्योंकि प्रवाही स्लैग में रेजिस्टेंस होता है, इसलिए करंट इलेक्ट्रोड वायर से जॉब पर प्रवेश होता है। इस गलित स्लैग का तापमान पृष्ठ पर 1650 सेंटीग्रेड और पृष्ठ के अंदर नीचे 1930 सेंटीग्रेड तापमान रहता है और ये तापमान जॉब या वर्कपीस के किनारों को तथा इलेक्ट्रोड वायर को भी पिघाल देता है। एडवांटेजेस इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग के लाभ। इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग करने के लिए एज प्रिपरेशन की आवश्यकता नहीं होती है और 25 mm से ज्यादा मोटी प्लेटों को एज प्रिपरेशन बगैर एक ही बीड में वेल्डिंग पूर्ण की जाती है और इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग से जो डिपोजिशन दर होता है या रेट होती है वो बहुत ज्यादा होती है और इलेक्ट्रो स्लैग वेल्डिंग से जॉब या पीस पर डिस्टॉर्शन बहुत कम आता है और
इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग में फ्लक्स बहुत कम खर्च होता है और इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग से वेल्डिंग लाइन पे कोई स्पेटर नहीं आते हैं। ये इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग के एडवांटेज यानी के लाभ थे। एप्लीकेशन यानी कि उपयोग, इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग का उपयोग कहां कहां किया जाता है? तो सबसे पहले इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग से स्क्वायर बट जॉइंट में ही वेल्ड की जाती है और दूसरा इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग से लो कार्बन स्टील, मीडियम कार्बन स्टील, स्टेनलेस स्टील, निकल एलॉय को वेल्ड करने के लिए इलेक्ट्रोस्लैग वेल्डिंग का यूज किया जाता है। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें। अगर मेरी चैनल पर आप नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताना।